60 din. Yeah. But how will they stand? Okay, so I open the floor for question answers. Hello, I'm Indira Basu from the Hindu Mumbai, and it's wonderful to be here today, and thank you so much. Congratulations to the team. My question is directed to Mr. Niladri Kumar. So I'm a fan of your music, and it's wonderful to see you as the in the role of a music director. So what was it like to don this hat? Namaskar, greetings to everyone. You know, this place that we are in, this sunny super sound, you could say I started my honing my skills as a musician in this studio where probably thousands of sound recordings has happened here. And I, as a musician, sometimes was not even allowed in a way, because the hierarchy of how the music industry is, that as a musician, you're not supposed to go into the monitor room and check out how the mix is sounding and how you play it. And from there to here, when today, to be able to do the music for a film or song especially is, I don't know, I mean, I'm speechless in a way. It's such an honor. And the added honor is to have this lyrics written by Sibal Saab, because when I met him, I actually was like, I didn't know what to say, to see his passion at his stature, to have this kind of passion and love. It was like I was standing with a teacup in front of a huge wave. So when the wave, trying to fill the water to get some lyrics, but the wave is so huge that the teacup fills up and it empties at the same time. So I'm just left with the wet teacup. So that is the feeling when you are with such a stalwart. And then to have this song featured in a movie which has one of the most brilliant star cast, really. What actors, brilliant. So it was, I just have one word, overjoyed. Thank you. Thank you. I have one more question, please. This is for Mr. Jimmi Shergil. How is it, what's your journey been like from the soft romantic boy in Mohabbate till now, playing the rough guy? Good evening, everyone. I think the journey started with a film called Marches, which was directed by Gulzar Saab, and then Mohabbate, and now finally Shorgul. So, theek hai, bahut achhi rahi hai. I think it's been slow, it's been steady, and suddenly the boat is being rocked a bit because of the issues being created with the projection of the film, because at the end of the day, let's come back to Shorgul, and I think it's a beautiful love story with the backdrop of politics, and a film which deals with humanity. I think that's the reason why most of the actors said yes to doing this film or being part of this film, was because above politics, above religion, it talks about humanity. And what was your greatest challenge being in this film, playing your role? The challenge to yahi tha ki I had never played a role like this, a politician that also very ambitious, and he can go to any extent to achieve what he wants to achieve. And I think bahut kuch jo hai wo aap jab real life mein nahi kar pate ho to aap screen pe karne ki koshish karte ho. Main zyada tar jab main school mein hota tha, I always wanted to be in the armed forces. So maybe wo bhadas meri jab mere ko log kisi bhi
चाहे वो पुलिस ऑफिसर का रोल हो चाहे आर्मी का रोल हो, तो वो बहुत पसंद करते हैं क्योंकि वो शायद मेरी ड्रीम थी और उसको जब मैं स्क्रीन पे लाता हूँ बड़े पैशन के साथ लेके आता हूँ, तो वही था। तो अब आई होप कि बहुत ज़्यादा पैशन इसमें भी लोग ना ढूंढें क्योंकि मैं कभी पॉलिटिशियन नहीं बनना चाहता था। तो बट यस, एक एक्टर की भूख होती है कि जो मैं कर रहा हूँ उसको पैशनेटली करूँ, और अगर वो ऐसी फिल्म है जिसमें लोग आपसे प्यार करने लग जाएं तो वो वैसा रोल आप उसी पैशन के साथ निभाइए, और जिस फिल्म में आप चाहते हैं कि वो आपको हेट करें तो आप उसको भी उतने ही पैशन के साथ निभाइए ताकि वो बाहर निकल के बोलें यार ये बहुत खतरनाक था। थैंक यू सो मच। तो ये सब खड़े हुए हैं ना जो ये करवाने वाले, तो क्या लुक है क्या है सब कुछ, तो आई थिंक सबसे बड़ा जो है वो जो अपना क्रेडिट जो है किसी भी कैरेक्टर को लेके या उसकी लुक को लेके, आई थिंक वो डायरेक्टर को और उनकी पूरी टीम को जाता है, चाहे वो डायरेक्टर हो क्रिएटिव डायरेक्टर हो, इन लोग की पूरी एक टीम होती है जो राइटर जो बैठ के वो डिस्कस करते हैं। मुझे इस वाली में सिर्फ यही था कि I never wanted this character to visually come out as a sahib. जो साहिब बीवी गैंगस्टर पार्ट वन और टू में मैंने किया है, तो मेरे को सिर्फ वही एक चीज ऐसी थी कि ऐसा ना निकल के आए। तो उसके ऊपर जो इन लोगों ने मेहनत की थी कि भाई ये नेता है, सो इसने वो कुर्ता पजामा टिपिकल नेता वाला पहनना है, उसको थोड़ा सा अलग कैसे करना है वो इन लोगों ने उस चीज के ऊपर काम किया था। और इस टाइप की आई थिंक लुक भी मैंने किसी और फिल्म में ऐसी नहीं रखी है। तो आई थिंक एक मेहनत जाती है सबसे पहले फॉर द कैरेक्टर की उसकी लुक क्या होगी, और उसके बाद डायलॉग्स आई थिंक अगेन इस फिल्म में भी कुछ बहुत कुछ तो आपने ट्रेलर में ही देख लिए हैं और बाकी सारे जो हैं वो देखेंगे। तो मैंने बुलेट राजा में मेरा एक सीक्वेंस था जो मोन्टाज के अंदर आता है और गाने के ऊपर है, तो उसमें एक रैली थी जिसको आप एड्रेस कर रहे हैं जहाँ पर आप एक भाषण दे रहे हैं, तो वो करते हुए मुझे बहुत मजा आया था और मुझे ऐसा लगा था यार ये मैंने ऐसा लाइफ में कभी नहीं किया है कि इतने हजारों लोग हैं और उनके सामने आप वो चीजें जो हैं उस हिसाब से, बट आई न्यू दैट इट इज कमिंग एज अ मोन्टाज, वो गाने के ऊपर आएगा तो उसमें कोई डायलॉग्स नहीं आएंगे। तो जब ये रोल मुझे ऑफर हुआ था तो उसमें कई सीन्स ऐसे थे जो तीन तीन चार चार पेज के ढाई ढाई पेज के, जिसके अंदर की बहुत बड़ी बड़ी रैलीज को आपने एड्रेस करना था, तो वो एक चीज जो है मैंने वो मंच के ऊपर चढ़ के वो फीलिंग जरूर ली जो आई थिंक पॉलिटिशियंस शायद लेते हैं। हाय जिमी, दिस इज वेदिता ओवर फ्रॉम लहरे टीवी ओवर हियर। अच्छा, आई वांटेड टू आस्क यू, इज दिस योर रोल इंस्पायर्ड फ्रॉम रियल लाइफ पॉलिटिशियन? जी नहीं मैम, ये एक सिंपल सी चीज है कि जब कोई फिल्म बायोपिक होती है तो उसका एक प्रोसीजर होता है, और कोई भी प्रोड्यूसर या डायरेक्टर इतना बेवकूफ नहीं होता है कि वो प्रोसीजर को ना फॉलो करे, क्योंकि उसके बाद एंड में आपके साथ खड़े होने वाला कोई नहीं होगा, ना सेंसर बोर्ड आपके साथ खड़ा होगा, ना सेंसर बोर्ड उस चीज को पास करेगा, ना कुछ होगा। तो जब बायोपिक होती है तो उसका एक प्रोसीजर होता है, आप जिन लोगों के ऊपर बना रहे हैं वो कहानी उनसे जाके आप मिलते हैं, उनसे NOC लेते हैं, उनको कहानी सुनाते कि ये हमारी कहानी है, उसके बाद आपके जो एक्टर्स हैं वो उन्हें जाके मिलते हैं कि इनका मैनरिज्म्स क्या है, ये ड्रेसअप कैसे करते हैं। पहले तो कास्टिंग ही उस हिसाब से होती है कि अगर किसी आदमी से मिलता जुलता रोल है तो वो कैसा देखने में लगता है, तो वैसा ही एक किरदार जो है, एक एक्टर जो है, आप उसको उस किरदार में लेके आते हो। तो ऐसा हमारी फिल्म के अंदर कुछ नहीं था, और प्लस सेंसर ने फिल्म देखी है, सबसे पहली प्लेट आप सब तो यहाँ पे जानते ही हैं, इतनी फिल्मों की प्रमोशंस होती है कि सबसे पहली प्लेट ही ये होती है कि ऑल कैरेक्टर्स इन दिस फिल्म आर फिक्टिशियस एंड बेयर नो रिजेम्बलेंस टू एनीबॉडी, एंड एनी पर्सन लिविंग और डेड बेयरिंग एनी रिजेम्बलेंस इज कम्प्लीटली कोइंसिडेंटल। तो वो प्लेट जो है वो इन इटसेल्फ एक तरीके से वो प्रूफ होता है उस चीज का। तो बाकी फिल्म जो है, इवेंट्स बहुत सारे ऐसे हैं जो पूरे देश भर में कहां कहां ऐसे ऐसे इवेंट्स हुए होंगे जिनको पिरो के हमने इस कहानी में, जो कि यूपी में बेस्ड है, वहां पर किया गया है। इट वाज आई थिंक कहीं ना कहीं फिल्म के लिए इट्स वेरी गुड दैट पीपल आर ब्रिंगिंग अप ऑल दीज थिंग्स दैट रियल लाइफ पे बेस्ड है सारा कुछ, विच इज वेरी गुड फॉर द प्रमोशन ऑफ द फिल्म। आई थिंक फिल्म जो है, जब छोटी फिल्में के पास, छोटी फिल्मों के पास वो नहीं होता है जो बड़ी फिल्मों के पास होता है कि एक बार धमाके के साथ आए हो पूरी दुनिया को पता लग जाता है कि ये फिल्म सच एंड सच डेट को आ रही है।
तो आई थिंक वो उस हिसाब से आई थिंक इट इज मेकिंग हेड्स टर्न इट इज पीपल आर दिस थिंग द ब्यूटी इज दैट द नॉर्मल ऑडियंस इज लविंग द प्रोमो तो इसी तरीके से जितने ज्यादा लोगों को पता लगेगा वो लोग जाके फिल्म को पहले दिन देखेंगे उन्हें फिल्म पसंद आएगी तो उतने ही ज्यादा लोगों को अगले दिन भेजेंगे आप समझ रहे हैं दैट इज व्हाट इज मोर इम्पोर्टेंट एंड एज फार एज आई एम कंसर्न्ड कोई बायोपिक नहीं इट्स अ ब्यूटिफुल लव स्टोरी सेट अमिस्ट दिस क्रेजी वर्ल्ड ऑफ पॉलिटिक्स